धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए। माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। हर चीज़ का एक वक्त सुनिश्चित है, हर चीज़ का एक समय निर्धारित है। सब चीज़ें अपने समय के अनुसार चलती हैं और समय के अनुसार ही फलती हैं। धर्म के 10 लक्षणों में धृति धीरज का स्थान सर्वोपरि है, लेकिन आजकल के हमारे जीवन में, आजकल की भागदौड़ की ज़िंदगी में हमारे जीवन से धैर्य, पेशेंस खत्म हो रहा है। एक अजीब सी उकताहट है, एक अजीब सी छटपटाहट है, एक अजीब सी भीड़ चाल है, एक अजीब सी दौड़ है। हर कोई दौड़ रहा है। उससे पूछिए कि तुम क्यों दौड़ रहे हो? वो कहता है कि मेरे सामने जो है वो भी दौड़ रहा है, इसलिए मैं भी दौड़ रहा हूँ। जो उसके सामने दौड़ रहा है उसको रोक करके पूछिए कि भाई तुम क्यों दौड़ रहे हो? वो कहता है मेरे जो सामने है वो दौड़ रहा है। ये यात्रा कभी खत्म नहीं होती। और सबसे अंतिम छोर पर, सबसे पहले पायदान पर जो दौड़ रहा है, अगर आप किसी भी प्रकार से उससे बात करने में कामयाब हो जाएं, उससे पूछें, तो कहेगा कि हमारे बाप दादा, हमारे बड़े लोग, हमारे परिवार के लोग कह गए थे कि दौड़ना है तो इसलिए दौड़ रहे हैं। यहाँ दौड़ का तात्पर्य किसी रेस से नहीं है, यहाँ दौड़ का तात्पर्य किसी मैराथन दौड़ से नहीं है। यहाँ दौड़ का तात्पर्य जीवन में अतिरेक से है, अतिशयता से है। जीवन में हर समय बहुत तीव्रता से चीज़ों को करते चले जाने की एक छटपटाहट है। एक शौक पाल लिया है लोगों ने कि हर समय वो अपनी उलझनों में फंसे हुए हैं। मैं कहीं पढ़ रहा था तो वो वहाँ एक कुछ लाइनें थी कि मेरी हिम्मत देखिए, मेरी हिम्मत देखिए और मेरी फितरत देखिए, जब सुलझ जाती है गुत्थी फिर से उलझाता हूँ मैं। मेरी हिम्मत देखिए और मेरी फितरत देखिए, जब उलझ जाती है गुत्थी, जब सुलझ जाती है गुत्थी फिर से उलझाता हूँ मैं। तो जीवन में बहुत सी गुत्थियाँ स्वतः ही सुलझी हुई हैं, लेकिन हम सुलझी हुई चीज़ों को फिर से उलझा बैठते हैं, फिर से उलझा लेते हैं और उस उलझन में ही हमें जीते रहने का मज़ा आता रहता है। बहुत से लोगों से मैं मिला हूँ जिन्हें एक तनाव में रहने का अभ्यास हो जाता है। वो एक अजीब से स्ट्रेस में अपने जीवन को एंजॉय करने लगते हैं। अब स्ट्रेस में एंजॉय, हम कहते हैं कि अटेंशन विदाउट टेंशन, लेकिन उनकी लाइफ चल रही है विद टेंशन। तो जो टेंशन में जी रहे हैं वो भी एक प्रवृत्ति हो जाती है। और ऐसा एक बहुत बड़ा वर्ग है जो प्रभावों के चलते, बहुत तरह के दबावों के चलते, अपने कुछ चावों के चलते और सामाजिक भावों के चलते किसी न किसी तरह के दबाव या प्रभाव में हैं। लेकिन जब तक आप दबाव में हैं तब तक आप स्वस्थ नहीं होंगे, सुखी नहीं होंगे, आनंदित नहीं होंगे। जब तक आप प्रभाव में हैं तब भी आप सुखी नहीं होंगे, शांत नहीं होंगे, आनंदित नहीं होंगे। ना दबाव में जियो, ना ही किसी प्रभाव में जियो। जीना ही है तो अपने स्वभाव में जियो। आपका स्वभाव है आनंद धर्मिता, आपका स्वभाव है सहजता, आपका स्वभाव है सरलता, आपका स्वभाव है सहयोगिता, आपका स्वभाव है सामंजस्यता, आपका स्वभाव है सभी के प्रति मित्रता, आपका स्वभाव है सबके प्रति सदाशयता। जब ये गुण आपके जीवन में प्रतिफलित होंगे, बढ़ेंगे, समावेशित होंगे, आपका जीवन स्वतः ही सुखी, शांत और आनंदित हो जाएगा। आर्यं शरणं शुभमस्तु।